मेन यहाँ मतलब संडे रविवार ही है। रविवार इनका महत्वपूर्ण दिन। रविवार और मंगलवार नहीं, रविवार मेन रविवार ही है। रविवार को ही ज़्यादा भीड़ होता है। सुना है कि यहाँ आपको पैर रखने की जगह नहीं मिलेगा। अगर हर प्रत्येक रविवार को आके देखिए आपको जगह नहीं मिलेगा। वाह। तो यहाँ पे है श्री दक्षिणेश्वर पंचमुखी हनुमान जी के। तो सुना है कि पंचमुखी हनुमान जी के दर्शन पाना बहुत ही दुर्लभ है। और पहली बात तो ये कि दक्षिण मुखी है, तो इसकी तो क्या ही बात है। और साथ में ऐसा भी कहा गया है कि किसी के ऊपर अगर तंत्र मंत्र द्वारा भी कोई प्रयोग करते हैं लोग, भूत प्रेत आदि का से भी प्रताड़ित है, तो बाबा के दरबार में आने से, बाबा का दर्शन करने से वह इस तरह का जो भी दोष होता है वह भी दूर हो जाता है। ये जो बाबा बटुक भैरव है, इनकी मान्यता ये है कि जो भी शारीरिक किसी प्रकार के पीड़ा से, कष्ट से, कोई असाध्य रोग से ग्रसित है, तो यहाँ दर्शन मात्र से जो है उसका निवारण होता है। तो यहाँ पे देखिए ये कैसे सो रहा है। इसकी मम्मी है, मारे ना मेरे को पटक के, काट न ले। हेलो, एक बार छू ले। हर हर महादेव आप सभी को। और आज हम आ चुके हैं श्री बटुक भैरव मंदिर के दर्शन करने के लिए, क्योंकि बड़े दिनों से हमारी तबीयत ख़राब चल रही थी, तो मम्मी ने कहा कि दर्शन करके आइए, जाके वहाँ झड़वा उड़वा के आइए। तो हम पहुँच चुके हैं बटुक भैरव जी के दर्शन करने। हमने सोचा जब हम खुद दर्शन कर रहे हैं तो हमारे सब्सक्राइबर्स क्यों नहीं करेंगे, मेरे व्यूअर्स क्यों नहीं करेंगे। तो आप सब भी चलिए चलते हैं मेरे साथ, दर्शन करते हैं श्री बटुक भैरव जी के। और यहाँ की जो वॉल देखिए, यहाँ पे एंट्री वॉल देखिए कितनी अच्छे तरीके से बनाई गई हुई है। पूरे पे हमारे श्री शंभू जी आप दिख जाएंगे आपको। और इस समय इधर देखिए आप दर्शन कर सकते हैं। यहाँ पे बटुक भैरव जी के ध्वजा का कहते हैं कि दर्शन करने से बटुक भैरव जी के दर्शन करने से पहले यहाँ पे लोग ध्वजा के दर्शन करते हैं, फिर एंट्री करते हैं अंदर। तो आइए चलिए चलते हैं अंदर, दर्शन कराते हैं आपको बटुक भैरव जी के। तो अभी यहाँ श्रृंगार चल रहा है, तो चलिए चलते हैं आपको पहले श्री आदि भैरव मंदिर का दर्शन कराते हैं। तो यहाँ पे है श्री दक्षिणेश्वर पंचमुखी हनुमान जी के। तो सुना है कि पंचमुखी हनुमान जी के दर्शन पाना बहुत ही दुर्लभ है। और पहली बात तो ये कि दक्षिण मुखी है, तो इसकी तो क्या ही बात है। तो जैसा कि आप यहाँ पे अगर दर्शन करेंगे तो श्री दक्षिणेश्वर पंचमुखी हनुमान जी के आप यहाँ पे दर्शन कर रहे हैं। कहते हैं कि दक्षिण मुखी आपको बहुत ही दुर्लभ होता है इनका दर्शन पाना। और यहाँ पे आप दर्शन कर रहे हैं हनुमान जी के। जय श्री राम। वाह क्या बात है। और किस तरह से आप देख सकते हैं पंचमुखी 5 तरीके के मुख का पूरा यहाँ पे बनाया गया हुआ है। बहुत ही प्यारा लग रहा है जो कि देखने में। तो आइए अब आपको दर्शन कराते हैं आदि भैरव जी के यहाँ पे, और उनके बारे में, उनकी विशेषता के बारे में कुछ लोगों से भी बातचीत की जाएगी यहाँ पे। तो आइए दर्शन करते हैं आदि भैरव जी के। और कुछ भक्त लोग भी हैं यहाँ पे, तो उन्हीं से पूछ लेंगे, यहाँ के फ़ायदे बताएंगी ना मैम। 2 मिनट 1 मिनट पहले आप लोग को दर्शन करा देते हैं यहाँ पे आदि भैरव जी के। यहाँ पे स्थापना की गई हुई है, तो आप यहाँ पे दर्शन कर रहे हैं आदि भैरव जी के। आइए तो मैम से ही पूछते हैं यहाँ की विशेषता। मैम क्या विशेषता है यहाँ पे, अगर बता सकिए तो बहुत अच्छी बात है। हाँ, यहाँ जो मन्नत मांगते हो पूरी हो जाती है। फिर यहाँ चढ़ावा चढ़ाए, आपकी जो इच्छा है। अच्छा, लोग बिस्की वगैरह भी चढ़ा देते हैं। मेन यहाँ मतलब संडे रविवार ही है। रविवार इनका महत्वपूर्ण दिन। रविवार और मंगलवार नहीं, रविवार मेन रविवार ही है। रविवार को ही ज़्यादा भीड़ होता है। सुना है कि यहाँ आपको पैर रखने की जगह नहीं मिलेगा। अगर हर प्रत्येक रविवार को आके देखिए आपको जगह नहीं मिलेगा। वाह, इतनी चढ़ावा चढ़ते हैं कि लोग उस प्रसाद के तौर पर लिए भी जाते हैं। क्या चढ़ाया जाता है? बिस्किट है, बिस्किट भी चढ़ाते हैं, टॉफी, बिस्किट, ये दारू है, शराब है, ये सब मदिरा। उनका चढ़ावा। क्योंकि ये भैरव जी के बचपन का रूप है ना, तो बच्चों जैसा मुख्य माने मद्यपान है। टॉफी, बिस्किट कुछ भी चढ़ा सकते हैं। इनका भैरवनाथ का जो सवारी है कुत्ता, इनको जो प्रसन्न कर देगा समझिए कि वो खुश हो जाए। वाह क्या बात है, क्या बात है। तो सुना है यहाँ पे 3 तरीके के भोग लगाए जाते हैं। हाँ, वो तो मैंने देखा ही, अभी वहाँ ही देखा। बाजारों से बिस्कुट वगैरह का खरीद के जाते हैं। रविवार को देखिए बहुत लोग घरों से अपना खाना खिचड़ी वगैरह बना के लाते हैं। पूरे यहाँ पर इसका महत्व मैंने बहुत ज़्यादा है। बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अपना कीमती समय हमें दिया। तो सुना ना आपने कि यहाँ पे बाबा को मदिरा और बिस्किट वगैरह बड़ा पसंद है। तो देखिए यहाँ पे टॉफ़ी भी आपको देखिए रखी हुई। उनकी सवारी है।
हाँ हाँ, उनकी सवारी है, तो इनको ये सारी चीज़ें, और यहाँ पे बहुत ही इज्जत से वो पेश आया जाता है। और आप अगर मैं आपको आगे दिखाऊं तो भैरव बाबा के, बटुक भैरव जी के ठीक सामने काफ़ी सारे कुत्ते लेटे भी हुए हैं। तो आइए आपको दिखाते हैं उधर। तो अभी हमने आपको यहाँ के भक्तजनों से भी यहाँ की विशेषताएँ बताई, क्योंकि हम तो भूल जाते हैं, रोज़ इतना पढ़ के आते हैं, भूल ही जाते हैं सारी बातें। तो आइए चलिए आपको दर्शन कराते हैं। और यहाँ पे हमारे शिव शंभू भी हैं, तो उनका दर्शन करना तो बनता ही है। तो यहाँ पे आप दर्शन करेंगे हमारे शिव शंभू जी के। तो आइए चलिए चलते हैं, यहाँ पे दर्शन कर रहे हैं आप शंभू। वाह क्या बात है, ये जो ध्वनि है कानों में घुल सी जाती है। तो ये खड़ेश्वर महादेव के दर्शन कर रहे हैं इस समय। ओम नमः शिवाय। हर हर महादेव। महादेव के पास आने के बाद तो लगता है हमारे हम पिताजी के पास आ गए हैं एकदम। तो आइए चलिए अब चलते हैं, आपको वहाँ पे बटुक भैरव जी के दर्शन कराते हैं। वहाँ पे भी श्रृंगार पूरा हो चुका होगा, तो वहाँ पे ना ढेर सारे डॉगी भी बैठे हुए हैं, उनकी सवारी है, कुत्ते उनकी सवारी है। यहाँ पे लोग उन कुत्तों के लिए पार्ले जी बिस्किट वगैरह सारी चीज़ें लेकर आते हैं उनको खिलाने के लिए। तो चलिए चलते हैं, हम लोग भी देखते हैं। हम तो पार्ले जी लाना ही भूल गए हैं। चलो। तो यहाँ पे देखिए ये कैसे सो रहा है, इसकी मम्मी मारे ना मेरे को पटक के, काट न ले। हेलो, एक बार छू ले। कितना गहरी नींद में सो रहा है ये। हेलो, आ जाओ। हाँ कैसे सो रहा है अपनी मम्मी के पास, ये देखो। ये कितना प्यारा लग रहा है, काट ना ले बस, इसी से डर लग रहा है बस। तो आइए चलिए यहाँ पे आपको दर्शन कराते हैं बटुक भैरव जी के। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कितने सारे डॉगी हैं, इन सब के लिए लोग बिस्किट ले आते हैं। और यहाँ पे देखिए ये नगाड़ा है, यहाँ पे कहते हैं कि बहुत भाग्यशाली लोग होते हैं जो यहाँ का नगाड़ा बजाते। तो हम क्यों ना बजाएं, इन लोग की नींद खराब ना हो जाए। यार इसको मन कर रहा है इतना छेड़ दे हम एक बार, काट लेना ही बस, डर इसी से लग रहा है हमको। सो कितने प्यार से रहा है। तो यहाँ पे आप दर्शन कर रहे हैं बटुक भैरव जी के। आइए चलिए चलते हैं अंदर। तो यहाँ पे आप दर्शन कर रहे हैं श्री बटुक भैरव जी के, जो बाल रूपी यहाँ पे स्थित हैं। कहते हैं जो लोग संतान प्राप्ति के लिए आते हैं वो लोग संतान प्राप्ति के लिए भी यहाँ मनोकामना करते हैं, और 21 दिन तक यहाँ आके दर्शन करते हैं, उन्हें अवश्य ही ये फल प्राप्त होता है। और फिर 21 दिन बाद आते हैं वो यहाँ पे, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे भोग रखा ही हुआ है, नीचे आप देख सकते हैं। लोग यहाँ पे आके मंदिरा और बिस्किट वगैरह चढ़ा के भोग लगाते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे आप देखेंगे कि सारे देवतागण की स्थापना कराई गई हुई है, और अभी श्रृंगार भी हुआ है यहाँ का, जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे विभूति रखी हुई है। तो आइए, आपको मैंने यहाँ पे दर्शन कराया श्री बटुक भैरव जी के, और अब चलिए चलते हैं यहाँ पंडित जी से पूछते हैं यहाँ की मान्यता। मैंने तो बहुत कुछ सुना है, पता नहीं अभी पंडित जी शायद भोग लगा रहे थे, खा रहे थे कुछ, तो देखते हैं कहाँ पे हैं, फिर उनसे पूछते हैं यहाँ की मान्यता। तो यहाँ पे हमें दो लोग यहाँ पे बैठ के पूजा कर रहे हैं, दो पंडित हैं आप लोग यहाँ पे जो पूजा कर रहे हैं, तो उन्हीं से यहाँ की विशेषता पूछ लेते हैं। तो ज़रा पंडित जी प्लीज़ बताइए यहाँ की विशेषता बताइए जी। ये बटुक भैरव जी हैं जी, हैं जैसे ये अष्ट भैरव हैं, उस अष्ट भैरव के अंतर्गत में एक बटुक भैरव भी हैं, और जो प्रधान जो आपके वहाँ पर विशेषरगंज में काल भैरव जी हैं, जी जी जी, वो प्रधान है काल भैरव जी।
हैं। और आपको उसी के अंतर्गत 8वें क्रम के अंतर्गत में बटुक भैरव जी की बात है। जी जी और सुना है ये कोतवाल कहे जाते हैं। हाँ, कोतवाल कहे जाते तो प्रधान वो हैं। अच्छा, वो प्रधान अंगीभूत हैं। काशी 3 खंड में है। जी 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 ओंकारेश्वर खंड, विश्वेश्वर खंड और केदारेश्वर। ठीक है। हाँ हाँ तो ये केदारेश्वर खंड के कोतवाल है ये। जी अच्छा भैरव। जी जी विश्वेश्वर खंड के भैरव काल भैरव। जी जी। इस तरह से क्रम वाइज जो है अलग अलग भैरव है। तो यहाँ का क्या मान्यता है? जो लोग आते हैं यहाँ पे तो किस श्रद्धा भाव से आते हैं, क्या चाहते हैं, क्या फल चाहते हैं, क्या क्या मिलता है, ये बताइए हमें। वैसे तो भगवान जिस भगवान के आगे हाथ फैला दो वो सब दे देते, भगवान तो सब एक ही है। ये जो बाबा बटुक भैरव हैं, इनकी मान्यता ये है कि जो भी शारीरिक किसी प्रकार के पीड़ा से, कष्ट से, कोई असाध्य रोग से ग्रसित है, तो यहाँ दर्शन मात्र से जो है उसका निवारण होता है। जी ठीक है। अन्यान्य जैसे हमारे किसी के जन्म कुंडली में राहु, केतु दोष, ऐसे जो उपद्रवी ग्रह है, जी जी जो जिससे विशेष परेशानी लोगों के जीवन में आता है, उसकी शांति भी विशेष रूप से जी यहाँ अनुष्ठान इत्यादि करके बाबा का विशेष षोडशोपचार पूजन, इनका जो है बलिदान होता है। अच्छा तो ये सब जो है संकल्प करके इस क्रिया को करने से बाबा विशेष रूप से प्रसन्न होते हैं और वो सारे ग्रहों से निजात व्यक्ति पाता है, सभी मनोकामना की पूर्ति होती है। और साथ में ऐसा भी कहा गया है कि किसी के ऊपर अगर तंत्र मंत्र द्वारा भी कोई प्रयोग करते हैं लोग, भूत प्रेत आदि का से भी प्रताड़ित है, तो बाबा के दरबार में आने से, बाबा का दर्शन करने से वह इस तरह का जो भी दोष होता है वह भी दूर हो जाता है। अच्छा, तो सुना ना आपने, पंडित जी ने बताया आपको यहाँ की विशेषता। बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों लोगों का कि आपने अपना कीमती समय दिया। तो अभी हमने आपको पंडित जी से यहाँ की विशेषता बताई, तो अब यहाँ पे हम अपने महादेव के दर्शन कराएंगे आपको। यहाँ पे आप दर्शन कर रहे हैं हमारे महादेव जी के। यहाँ पे आप देखेंगे कि 5 शिवलिंग है, स्थापित करवाई गई है 5 शिवलिंग। हर हर महादेव। तो यहाँ पे हमने आपको महादेव जी के दर्शन कराए। बॉटल वॉटल रखी हुई है यहाँ पे। तो आई होप आज का जो ब्लॉग है वो आपको बहुत पसंद आया होगा, और पसंद आया होगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, और उन लोग को ज़रूर भेजिएगा जो लोग परेशान हैं और यहाँ पे दर्शन करने आना चाहते हैं। तो जैसे पंडित जी ने बताया ही कि यहाँ पे जैसे कलकत्ता में रहते हैं वो, और यहाँ पे वो जप करवा रहे हैं, तो ये लोग जप करते हैं। ये भी हो सकता है कि आप नहीं आ सकते, कोई दिक्कत नहीं है, आप किसी भी पंडित से कंसल्ट कर लीजिए, बात कर लीजिए, और उनसे ही आप यहाँ की पूजा भी करवा सकते हैं। तो हर हर महादेव आपको मेरी तरफ से, ज्योति की तरफ से, और मिलते हैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग में। हर हर महादेव। लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा, और बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल भूलिएगा मत। यहाँ का रास्ता बता दूं आने का, तो गदौलिया से मुश्किल से 2 किलोमीटर की दूरी पे है कमक्षा बैजनाथ आप कह सकते हैं। किसी से भी कह देंगे कमक्षा जाना है मुझे, वहाँ पे दर्शन करना है बटुक भैरव जी को, तो कोई रिक्शे वाला ही आपको लेके यहाँ पहुँचा देगा। और अब गरियाइएगा नहीं, आप सब बहुत गाली देते हैं भैया आप लोग। अरे आप लोग पूरी वीडियो देखते ही नहीं, मैंने सारे जगह का एड्रेस दे रखा है, और अगर मैंने नहीं बताया तो डिस्क्रिप्शन में आपको ज़रूर यहाँ का रास्ता, जगह, सब चीज़ पता चल जाएगी। तो आप लोग भी खुश रहिए। अब हर हर महादेव बोल दीजिए। चलिए, हर हर महादेव।